आम मोटरसाइकिल को चमकाने के लिए हम अक्सर इसे सर्विस स्टेशन ले जाते हैं और हाई प्रेशर वाटर गन से धुलवाते हैं। लेकिन अगर आप अपनी इलेक्ट्रिक बाइक के साथ भी यही सलूक कर रहे हैं तो आप नादानस्तगी में अपनी लाखों रुपए की सवारी को तबाह कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक बाइक की मोटर, कंट्रोलर और बैटरी वैसे तो वाटरप्रूफ होते हैं और बारिश के पानी से उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचता, लेकिन इन पर लगी हुई सील्स एक खास हद तक ही पानी का दबाव बर्दाश्त कर सकती हैं। सर्विस स्टेशन पर इस्तेमाल होने वाली वाटर गन का प्रेशर इतना शदीद होता है कि वो पानी को ज़बरदस्ती हम मोटर के बेरिंग्स और बैटरी बॉक्स की रबड़ सील्स के अंदर धकेल देता है। जब ये पानी मोटर के अंदर पहुंचता है तो वहां मौजूद तांबे की कॉइल और मकनातीस को तेज़ी से जंग लगना शुरू हो जाता है, जिससे मोटर की ताकत आधी रह जाती है और वो शदीद शोर करने लगती है। इसी तरह अगर हाई प्रेशर पानी कंट्रोलर की वायरिंग के ग्रिप्स में चला जाए तो पूरी बाइक का इलेक्ट्रिक सिस्टम शॉर्ट हो सकता है और स्क्रीन पर अचानक एरर आ सकता है। बाइक मुकम्मल बंद हो सकती है। लेकिन इलेक्ट्रिक बाइक को साफ करने का सबसे बेहतरीन और महफूज तरीका यह है कि इसे घर पर ही एक गीले माइक्रोफाइबर कपड़े या स्पंज की मदद से साफ करें। अगर टायरों या मड गार्ड पर बहुत ज्यादा कीचड़ लगा हो तो सिर्फ इन हिस्सों पर आम पाइप से हल्के प्रेशर के साथ पानी डालें। लेकिन मोटर के दरमियानी हिस्से यानी एक्सल सीट के नीचे कंट्रोलर वाली जगह और हैंडल बार के बटनों पर कभी भी बराह रास्त पानी की धार ना मारें। एक स्मार्ट सवार की तरह अपनी बाइक के सफाई में थोड़ी सी एहतियात आपको मोटर जलने और हजारों रुपए के भारी नुकसान से बचा सकती है। इलेक्ट्रिक सवारियों की रोजमर्रा देखभाल और इनकी जिंदगी बढ़ाने के मजीद जदीद तरीके जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।